अगर लेथ यानी कि आपका बोरिंग अच्छे से नहीं हुआ है, बोर करने वाला अच्छे से प्रॉपर तरीके से बोर नहीं किया है, तो आप कुछ भी कर लें, बाइक में आगे चल के 5,000 किलोमीटर 2,000 किलोमीटर के बाद प्रॉब्लम आ ही जाती है। क्रैंक बनवा कर मंगाया था और दूसरा इसका सिलेंडर भी बोर कराया हूँ। तो देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इसमें गलत बोरिंग की गई है। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये पिस्टन है 50 नंबर का और ये सिलेंडर है 50 नंबर बोर हुआ। यहाँ पे हम पिस्टन